अशोक कुमार। मौसम अच्छा, लेकिन इस समय मौसम गर्मी से होती है, गर्मी वाला हो गई थी, गर्मी दो दिन पहले बीच में बारिश पड़ने से मौसम अच्छा हो गया है, तभी अच्छी हवा ठंडी हो जा रही है, घूमने का वैसे मजा आ रहा है, अच्छा मजा आ रहा है। बाकी मौसम अच्छा, फसल का नुकसान हो रहा है, फसल का नुकसान हो रहा है कि फसल कटिंग वाली वो खराब हो जाएगी। बाकी तो भाई मौसम आपका ठीक है? काम ठीक नॉर्मल चल रहा है, टाइम पास हो रहा है, काम तो है कि किसी का नहीं आया, काम से जीरो बड़ा है, फिर जो टाइम पास हो रहा है अपना।